नमस्कार दोस्तों। आज मैं आपसे कुछ एक टॉपिक के बारे में बात करने जा रहा हूँ, जो कि मेरा ही गाड़ी का एक प्रॉब्लम था। जो कि बहुत दिनों के बाद मैं इस वो प्रॉब्लम को फाइंड किया। पता चला कि क्या हो रहा है। गाड़ी चलाते समय कुछ प्रॉब्लम आ रहा था, जैसे एक खट खट करके साउंड आ रहा था, जैसे कि हॉर्न्स में या गड्ढे में गाड़ी जाए, चक्का अगर गिर गया तो खट खट करके साउंड आ रहा था। तो पता चला कि उस सस्पेंसन का कुछ नॉइज़ प्रॉब्लम आ रहा है। तो बहुत सारी यूट्यूब वीडियो, तो आजकल आप लोग जानते हैं कि यूट्यूब वीडियो में सर्च करते ही हैं। कुछ भी प्रॉब्लम हो तो आप यूट्यूब में पहले सर्च करते हैं। तो ऐसे ही मैं भी करने लगा। तो पता चला कि ये सस्पेंसन का प्रॉब्लम है और कहाँ पे होना चाहिए, ये नॉइज़ कहाँ से आता है। सब जानने के बाद मैं अपना गाड़ी गैरेज में लेकर गया और वहाँ पे जो काम हुआ, मैं आपको रियल और जेन्युइन बात बताता हूँ कि कैसे लोग काम करते हैं, ऐसे मैकेनिक्स सब कैसे काम करते हैं और कितना बजट होना चाहिए उसका। तो इसके बारे में कुछ बात करने जा रहा हूँ। आपको ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो ज़रूर से लाइक करना, शेयर करना और हमें इसका कमेंट में बताना कि आपको कैसा लगा। सो इस वीडियो पे चलते हैं, देखते हैं। ओके, लेट्स गो।
लिंक खराब है, दोनों लिंक करने का। लिंक रॉड खराब है क्या? हाँ लिंक लिंक रोड खराब है। कुछ नहीं बचा है। दोनों साइड का? हाँ दोनों साइड का आराम। और किंडा आरम एक साइड का खराब है, राइट साइड का। लेफ्ट साइड का ज़्यादा है क्या? ये वाला आर्म ये वाला नीचे वाला। नहीं बनेगा। नहीं वो ई पीसटा कुछ हो, ई पीसटा हाँ हाँ पूरा बदले लगा। यहाँ से ये नहीं है। हाँ चलो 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 जल्दी करो। सो दोस्तों, आप लोगों ने देखा कि वहाँ पे जो प्रॉब्लम हो रहा था, गाड़ी का फ्रंट सस्पेंशन फ्रेम, ये टोटल एक तो यूनिट होता है ऊपर में देखिए। ये टोटल फ्रेम को उतारने के बाद पता चला कि उसमें क्या प्रॉब्लम है। पहले तो पता चला कि उसमें जो लोअर आर्म है, देखिए लोअर आर्म का एक होता है बूज जैसा, पहले आप वीडियो में देखिए जैसे हिल रहा था, पूरा कट गया था उसको सील सेट डस्ट कहते हैं। हिला हुआ था पूरा, वो उसका रबर जो है पूरा कट गया था। तो इसी की वजह से मुझे मैकेनिक ने बोला कि ये लोअर आर्म पूरा बदलना पड़ेगा। और जो लिंक रॉड है, लिंक रॉड वो क्या होता है, जब हम स्टीयरिंग घुमाते हैं तो चक्का को, व्हील्स को घुमाने में उसको हेल्प करता है, तो उसको लिंक रॉड कहते हैं। और लिंक रॉड का दोनों उसका बूस भी ख़त्म हो गया था। इसको हम बदलने के लिए मैकेनिक मुझे बोले। जब मैंने देखा कि ये बदलने के लिए कितना प्राइस पड़ता है, तो शॉप के वहाँ पे एक तो ऑटो पार्ट्स का दुकान है, तो वहाँ पे जाकर मैंने देखा कि वो लोअर आर्म का दाम है 5,500 एक साइड का। दोनों साइड का मिला के करीबन 11,000 रुपये का बजट। उसके बाद लिंक रॉड हमें 550 आसपास ऑनलाइन में पड़ता है, ठीक है। लेकिन मुझे ये दुकान में 650 में मिल गया, तो वो चलेगा, कुछ मैनेज हो सकता है। लेकिन एक बूस्ट की वजह से, जो मैं बोला कि सील सेट डस्ट, वो बूस्ट की वजह से बूस्ट का दाम है करीबन 820 रुपये। मुझे अगर मैं दुकान पे लेता तो 900 करीब मिलता। लेकिन मैकेनिक ने मुझे बोला कि ये नहीं मिलेगा, ये इसका साथ में आता है, लोअर आर्म के साथ में आता है। तो मैं उसको फिर बोला कि ये लोअर आर्म अभी तो मिलेगा नहीं, SX4 मॉडल 2010 का, तो क्या करना है। तो मैं उसको बोला कि इसको रिपेयरिंग करो, जैसा भी हो रिपेयरिंग करो। तो वो रिपेयरिंग किया भी, वो एक जेन्युइन मैकेनिक था और बहुत अच्छा से रिपेयरिंग किया उसको। कैसा करके मैं उसका वीडियो ले नहीं पाया हूँ, क्योंकि वो खाने का टाइम आ गया, तो मैं घर आ गया। तो फिर वो 4 बजे करीबन, शाम 4-5 बजे तक वो लोग बना लिए। तो बहुत अच्छा है एक्चुअली। मिस्त्री अगर मैकेनिक अच्छा हो तो ये काम भी हो सकता है, क्योंकि कोई भी अगर शातिर दिमाग वाला अगर मैकेनिक होगा तो आपको वहीं पे 11,000 15,000 का चूना लगा सकता था। लेकिन ये जहाँ मैं गया था, एक अच्छी मैकेनिक है और बहुत अच्छा से वो समझ के, मेरे बात को समझ के वो उसको बनाया। और करीब मुझे 2,000 का खर्चा हुआ और उसके बाद ये हो गया।
तो ज़्यादा खर्चा नहीं हुआ, 2000 में हो गया। और इसके बाद लिंक रॉड और ये जो दुकान से मैं सामान लाया करीबन 1500 रुपया, तो टोटल बजट मुझे 3500 में ये टोटल मेरा जो गाड़ी का जो प्रॉब्लम था वो सॉल्व हो गया। तो मैं ये आप लोगों को कहना चाहता हूँ कि आप जब भी अपना गाड़ी कोई भी हो तो आपको थोड़ा सा वो मैकेनिज़्म के बारे में थोड़ा सा समझना होगा। जैसे भी क्या प्रॉब्लम है उसको आप यूट्यूब में सर्च कीजिए। और एक साइट है, मैं आपको जो बताने चाहूँ, एक प्रमोशनल वीडियो तो नहीं है, लेकिन एक ऐप है, बुडमो ऐप, बुडमो स्पेयर पार्ट्स का ऐप है। आप उसमें सर्च करेंगे तो उसका OGM कैटलॉग में अगर जाएंगे, और बहुत अच्छा ऑप्शन है, तो किसी भी गाड़ी का मॉडल का आप वहाँ पे देके उसको किसी भी आप जानकारी ले सकते हैं। और ये जो मैं इमेज छोड़ा था वही बुडमो के साइट से इमेज था, तो बहुत अच्छा उसका जेन्युइन प्राइस है। और किसी भी सुजुकी मारुति सुजुकी हो या कोई भी ब्रांड का कंपनी का वो गाड़ी हो, तो आपको एक जेन्युइन रेट में कुछ डिलीवरी चार्जेस लगेगा और आपके घर पे वो डिलीवर हो जाएगा कुछ ही दिनों में। तो ऐसे करके मैं समझ में आया कि ये काम क्या है, कितने रुपये का, कितना टाइम का काम है और कब तक हो जाएगा और कितना बजट लगेगा। इसी से हिसाब से आपको थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा। कहीं भी जाने के बाद आपको वो मैकेनिक ठग रहा है या क्या उसका प्लानिंग है, आपको समझ में आ जाएगा। तो पहले उसको बोलिए कि क्या करना है और कैसे करना है। आप वो लोग क्या होता है कि उनको कम बजट में भी वो बन जाता है, लेकिन वो बनाते नहीं, क्योंकि वो दुकान से कुछ कमीशन भी उनको मिल जाता है। तो वो लोग चाहते हैं कि गाड़ी का ओनर जो है वो दुकान में ज़्यादा से ज़्यादा पैसा दे, तो वहाँ से 10% उनका कमाई हो जाता है। लेकिन मिस्त्री ओरिजिनल मैकेनिक जो है, वो काम करने वाला जो अच्छा अगर आदमी होगा तो वो सच में उसको रिपेयरिंग करेगा, रिपेयरिंग करके बन सकता है। कुछ भी प्रॉब्लम हो तो बन सकता है। तो इस तरह आप किसी भी गाड़ी के बारे में आप जानकारी ले सकते हैं। और मेरी इस वीडियो में आपको पता चला कि क्या एक्चुअली होने वाला था और क्या हो गया। तो बहुत अच्छी बात है कि मुझे थोड़ा सा कम बजट में, जेन्युइन बजट में काम हो गया मेरा। उसके बाद गाड़ी अच्छा चल रहा है और बहुत ही मज़ा आ रहा है चलाने के लिए। उसके साथ मैकेनिक और भी कुछ काम किया, जैसे कि AC चेक किया, गाड़ी का ऑयल वगैरह कुछ ठीक है कि नहीं, इंजन ऑयल, कूलेंट सब अच्छा है कि नहीं देख लिया, तो बोला कि हाँ सब ठीक है। और माइलेज ट्यूनिंग सेट किया, तो गाड़ी अभी बहुत मस्त चल रहा है। सो फ्रेंड्स, आपके गाड़ी में अगर कुछ भी छोटा सा प्रॉब्लम हो तो उसको जल्द से जल्द ठीक कर लीजिए, क्योंकि बहुत ही वही छोटा सा प्रॉब्लम बड़ा होके बहुत ज़्यादा खर्चा आ जाएगा, खर्चा दिलाता है। तो इसी तरह आप मेरे चैनल को प्यार करते रहिए और बहुत सारी प्यार दीजिए मेरे चैनल को। और आपको जो अच्छा लगे, कुछ भी अच्छा लगा हो इस वीडियो में, तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। और मैं अगली वीडियो लेके मैं ज़रूर आऊँगा। सो गुड बाय।